आज की वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है। आज भी मैं रोज़ की तरह आपके साथ कुछ ऐसे जुगाड़ लेकर आई हूँ जिनको करने के बाद आपकी लाइफ बहुत ही ईज़ी हो जाएगी। कुछ ऐसी चीज़ें जिनको हम थोड़ा-सा इग्नोर करते हैं और हमारा फिर लाखों का नुकसान हो जाता है, और कुछ ऐसी टूटी-फूटी चीज़ें टूटी-फूटी चीज़ें जिन्हें तो हम यूँ ही फ़िज़ूल समझकर फेंक देते हैं। आज उन्हीं को हम फिर से ऑर्गेनाइज़ करके अपने घर को खूबसूरत बनाएँगे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक माय चैनल। तो कैसे हैं आप सब लोग? आज टिप नंबर 1 जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जैसा कि समर स्टार्ट है तो समर में करेले तो हर घर में आते हैं और बड़े बुज़ुर्ग तो करेले बड़े शौक़ से खाते हैं। मसला आता है तो बच्चों में, बच्चे करेले को नहीं खाते। क्यों नहीं खाते? इसकी कड़वाहट की वजह से कि इसमें कड़वापन बहुत ज़्यादा होता है। तो आपने क्या करना है, आज कुछ टिप्स आपको बताऊंगी जिन्हें आप फॉलो कीजिएगा तो आप अल्हम्दुलिल्लाह अगर इस टिप को फॉलो करेंगे तो आपकी लाइफ बहुत आसान हो जाएगी और जो इसका कराहटपन है वो भी ख़त्म हो जाएगा। सबसे पहले आपने दोनों साइडों से इसकी डंठल जो है उनको काट लेना है। और अक्सर ऐसा होता है ना, जब भी हम बीज निकालते हैं तो हम अंगूठे या उंगली की मदद से निकालते हैं, और बाज़ दफ़ा तो ये बाद में उंगली या अंगूठे में चुभन भी नाहन में होती रहती है। तो आपने क्या करना है, आपने चम्मच की मदद से इसके अंदर जितने भी बीज हैं, बीज अक्सर सहत होते हैं, तो जब हम उंगली की मदद से या अंगूठे की मदद से निकालते हैं तो अक्सर हमारा अंगूठा नाहन दर्द करता है। तो इस तरीके से चम्मच से निकालें, ईज़िली निकल जाएंगे और आपको किसी किस्म का कोई मसला भी दरपेश नहीं होगा। इस तरीके से मैंने सभी करेलों के अंदर से बीज निकाल दिया। जो बच्चे नहीं ना खाते करेले, आप मेरी इस टिप को फॉलो करिएगा, यकीन करें कि करेलों में ज़रा भी कराहट नहीं रहेगी और आपके बच्चे शौक़ से खाएंगे। तो आपने इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में इनको कट कर लेना है। कट करने के बाद तमाम करेलों को आप कट करें। कट करने के बाद आप इनको थोड़ा-सा नमक लगाएँ। नमक लगा के आप इन्हें छोड़ दें। तो फिर देखिएगा कि बहुत अच्छे से ये सेट हो जाएंगे। जब आप इन्हें धो कर फ्राई करेंगे तो इनमें बिल्कुल भी कराहट नहीं होगी। होप करती हूँ कि आपको पसंद आएगा। नेक्स्ट टिप बॉबी पिन को लेकर है। अक्सर हम इस तरह की पिन से या तो हेयर स्टाइल बनाते हैं या कि स्कूल गोइंग बच्चों को बाल सेट करने के लिए लगाते हैं। आज मैं बताऊंगी कि इसका हम कहाँ इस्तेमाल करेंगे। अक्सर ऐसा होता है जब कभी मौसम ख़राब होता है और मौसम ख़राब होने की वजह से हमारे पास क्लॉथ पिन नहीं होती, तो बार बार हमारे कपड़े हवा की वजह से नीचे गिरे होते हैं। तो आप इस तरह की बॉबी पिन को लगाएं तो उससे आपके कपड़े बिल्कुल ऐसे ही तार पे होल्ड हो जाएंगे जैसे कि क्लॉथ पिन से। तो लाजमी इसको ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट टिप मैं आपके साथ शेयर करूंगी कैंडल को लेकर। अक्सर हम जब कैंडल जलाते हैं तो कुछ टाइम कैंडल जलने के बाद मेल्ट होकर जिस जगह पर हमने कैंडल को लगाया होता है वो जगह भी काफ़ी गंदी हो जाती है, और फिर इस जगह को जैसे ही हम छुरी या नुकीली चीज़ से खुरचते हैं तो उसमें स्क्रैचेस आ जाते हैं। तो आज मैं आपको एक साथ एक छोटी सी टिप शेयर करूंगी कि आपने क्या करना है। कोई भी कुकिंग ऑयल ले लें, सरसों का ऑयल ले लें, जो भी आपके घर में इजीली हो आप उसको लें और फिंगर की मदद से कैंडल के ऊपर कोट कर दें। इस तरीके से जैसे ही आप कोट करेंगे ना, तो यकीन करें जैसे ही आप कैंडल जलाएंगे ना, जितना भी कैंडल जलने के बाद मेल्ट होके और जिस जगह पे आपने लगाना है वहाँ भी आप थोड़ा सा ऑयल लगा दें। तो जैसे ही कैंडल मेल्ट होगी, मेल्ट होने के बाद जिधर भी ये कैंडल गिरेगी आसानी से वो जगह भी साफ़ हो जाएगी और कैंडल भी बहुत अच्छे से जलेगी। पहले से 2 गुना ज़्यादा अच्छे से बेहतर तरीके से जलेगी, क्योंकि आपने ऑयल की कोटिंग की होगी। तो इस टिप को भी लाजमी ट्राई करिएगा, बहुत ज़बरदस्त है। इस तरह की छोटी-छोटी टिप को फॉलो करके आप अपनी लाइफ को मज़ेदार और ज़बरदस्त बना सकते हैं और बहुत सी परेशानियों से भी बच सकते हैं। आई होप कि आपको मेरा छोटा सा ये आइडिया भी पसंद आया होगा। इससे आपकी लाइफ बहुत ही ईजी हो जाएगी। अक्सर ऐसा होता है कि हमारे घर में इस तरह की वॉच पड़ी होती हैं, लेडीज़ वॉच हो या मर्दाना। पहले मैंने बच्चों और मर्दाना जो वॉच होती है उसको कैसे अच्छे से सेट करके हम रख सकते हैं ताकि वो टूटे भी ना और हमारा कोई लॉस भी ना हो। तो वो मैं अपनी पहली वीडियो में शेयर कर चुकी हूँ कि कैसे हम मोबाइल के फालतू से बॉक्स से अपना एक प्यारा सा ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं। तो आज हम लेंगे ऐनक का डिब्बी।
ऐनक की अक्सर डिब्बी जो होती है, इस तरह हम ऐनक तो यूज़ कर लेते हैं मगर ये फ़ालतू पड़ी रहती है, इधर-उधर गिरी रहती है। तो आज मैं आपको बताऊँगी कैसे आप एक प्यारा-सा ऑर्गेनाइज़र बनाकर उसमें अपनी गरियों को सेव कर सकते हैं। तो इधर मेरे पास ये ना फ़ोम बारीक वाली बच्ची पड़ी हुई थी, तो अगर आपके पास है तो ठीक है, अगर नहीं है तो कोई मसला नहीं। मेरे पास थी तो मैंने कहा चलो इसको अंदर लगा लेती हूँ। ग्लू गन की मदद से मैं इसको चिपका लूँगी ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो इस तरीके से आप इस बॉक्स के अंदर अपनी क्लॉक जो है इसको लगा दें, तो इससे ये गिरेंगी भी नहीं और ना ही इसका शीशा टूटेगा। नेक्स्ट टिप मैं आपके साथ शेयर करूँगी इस तरह की खाली नेल पेंट। अक्सर ऐसा होता है कि जब कुछ टाइम हम नेल पेंट को नहीं यूज़ करते, या तो वो खुश्क हो जाती है और या तो ख़त्म होने के बाद ऐसे ही हम जो इसकी डिब्बियाँ होती हैं उनको फेंक देते हैं। तो आज मैं बताऊंगी कि इसकी जो लिड होते हैं ना, ये बड़ी काम की चीज़ है, आप कभी भी ना फेंका करें। ये बहुत अच्छे लगते हैं और होते भी बहुत कमाल के हैं। तो आज मैं इसका इस्तेमाल आपको बताऊंगी कि कहाँ आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ऐसे आप अपना इस अगर आप इस तरीके से इसको इस्तेमाल में लाएंगे तो यकीनन आपके पैसे बचेंगे। तो आज हम इस तरीके से क्या करेंगे, ये देखिए नीचे से बिल्कुल एक जितने हैं और बराबर भी हैं और बहुत अच्छे ये सेट बैठेंगे। तो इधर हम करेंगे बेलन। बेलन ले लेंगे। अक्सर ऐसा होता है ना, जब भी हम बेलन लाते हैं तो मेरे बेलन के तो तीनों टांगे जो हैं वो बिल्कुल सही थी, मगर बाज़ दफ़ा बाज़ घरों में ऐसा होता है कि बेलन की एक आध टांग टूट जाती है, फिर वो कुछ ना कुछ जुगाड़ लगा रहे होते हैं, मगर ये वाला जुगाड़ बहुत ही बेस्ट है। तो इस तरीके से आपने क्या करना है, इसकी कैप को इसके ऊपर लगा देना है ग्लू गन की मदद से। ये बहुत मज़बूती से चिपक जाएंगे, बिल्कुल भी नहीं उतरेंगे। और जब आप रोटियां बनाएंगे जोन से भी आप स्लैब पे रख के बनाएंगे, बिल्कुल भी ये खिसकेंगे नहीं, मूव नहीं होंगे एक जगह से दूसरी जगह, और अब बहुत अच्छे भी लगेंगे। तो नेक्स्ट टिप मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि यहाँ ना मेरा एक कप टूट गया, तो फिर मैं इंतज़ार करती रही कि कब दूसरा टूटेगा। जै जैसे ही दोनों टूटे तो फिर मैंने सोचा क्यों ना अब इनका एक ऑर्गेनाइज़र बनाया जाए। तो यहाँ मैंने ले लिया था जूतों वाला डिब्बे का ढक्कन, मतलब कि ऊपर वाला कैप लिया, और उसको मैं इधर से ना इनको रख के देख रही हूँ जितनी जगह बच गई है वहाँ से मैं मार्क करूँगी, और मार्क करने के बाद मैं इसको कट कर लूँगी। तो इस तरीके से आप के घर में जो भी टूटे हुए कप, मग और इस तरह की चीज़ें होती हैं ना, उनको फेंका ना करें। उनको नेट से कोई ना कोई आप रिसर्च करके कोई ना कोई जुगाड़ लगा के अपने घर को और भी खूबसूरत और ऑर्गेनाइज कर सकते हैं इन छोटी-छोटी चीज़ों से। तो यहाँ मैंने इसको ग्लू गन से जोड़ के और एक कार्डबोर्ड लेके अंदर इसकी बेस में लगा लिया था, ताकि इसकी बेस और भी मज़बूत हो सके। जब हम इसे उठाएं तो ये नीचे से फटे नहीं। तो ये मेरे पास एक नेट थी बच्चियों की, अक्सर फ्रॉक पे या शर्ट वगैरह पे लगी होती हैं, तो ये मेरे पास थी। तो जब भी बच्चों या बच्चियों की लेस वगैरह कपड़ों पे लगी होती है ना, जब कपड़े थोड़े से पुराने हो जाते हैं या हम इस्तेमाल में नहीं ला रहे होते, तो उनकी लेस जो है वो मैं फेंकती नहीं, वो मैं रख लेती हूँ निकाल कर। तो वो कहीं ना कहीं हमारे काम आ जाती है। ये बहुत प्यारी लग रही थी, ऐसे नेट जाल वगैरह बना हुआ था, तो इस कप पे ये बहुत अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से आप भी अपने बच्चों की जो लेस होती है ना, उसको बिल्कुल भी ना फेंका करें। कपड़े ख़राब हो जाएँ, लेस समझे अच्छी है तो आप उसे निकाल के रख लें। नेक्स्ट टाइम फिर वो किसी ना किसी चीज़ पे काम आ जाती है, या दोबारा किसी कपड़े पे वो इस्तेमाल में लाई जा सकती है। मतलब कि हम दोबारा किसी कपड़े पे लगा सकते हैं उसको, इस्तेमाल में लाई। ये देखिए कितनी प्यारी ये एक नेट बन गई है, क्रोशिया टाइप ना, ऐसे कितना अच्छा लग रहा है। आपको अच्छा लग रहा हो तो लाज़मी बताइएगा कि कैसा लग रहा है आपको। तो इस तरीके से हमने इसके अंदर रख लिया है, तो अब ये प्यारा सा एक ऑर्गेनाइज़र बन गया है। चाहे तो आप इसे डाइनिंग पे रखें, चाहे तो आप इसको स्टडी टेबल पे रखें, बच्चों के स्टडी टेबल पे, चाहे आप किसी भी पर्पज़ के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। यहाँ बिल्कुल भी महसूस नहीं होगा देखने वाले को कि ये टूटे हुए कप से हमने और इसको ऑर्गेनाइज़ किया है, बल्कि देखने वाला यही पूछेगा कि क्या लगाया और कैसे कहाँ से खरीदा है। यहाँ मैंने जब इसको शीट जो लगाई थी ना, वो थोड़ी-सी मेरी डल थी मेरे पास इतनी अच्छी शीट नहीं थी, मगर फिर भी मैंने इसे कवर करने के लिए लगा दी थी। अगर मज़ीद येलो या कोई और खिला सा कलर लगाते तो ज़्यादा
बेस्ट रहना था। तो अभी मैंने इसको लगा लिया और लगाने के बाद जी अब हम इसको इस्तेमाल में लाएंगे। ये देखें कितने प्यारे ये ना टूटे हुए कप से हमने ऑर्गेनाइज़ कर लिया। आप इसको ब्यूटी ब्लेंडर के तौर पे जो सॉरी ब्यूटी ब्रश भी इसमें रख सकते हैं, स्पून भी रख सकते हैं आप, इसमें बच्चों के ग्लासेस वगैरह भी रख सकते हैं, बच्चों की पेंसिल कलर एंड पॉइंटर वगैरह कुछ भी आप इस रख कर उनके स्टडी टेबल पर भी रख सकते हैं। ऐसे जब भी ज़रूरत होगी वो एक जगह से ले लेंगे। आज की जो लास्ट टिप है बहुत ही कमाल की है, फ्रिज को लेकर है, फ्रीज़र को लेकर है। जब भी हम कुछ टाइम के बाद फ्रिज को साफ़ नहीं करते तो इसमें ढेर सारी बर्फ़ जमना स्टार्ट हो जाती है। और अगर इसे टाइम टू टाइम ना क्लीन किया जाए, एक तो इसमें स्मेल बनती है और दूसरा इसमें बर्फ़ बहुत ज़्यादा बन जाती है। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसी टिप शेयर करूँगी कि सबसे पहले आपने स्पंज लेना है और उस पे नमक डाल लेना है। बर्फ़ का सबसे बेस्ट हाल ये है कि आप बर्फ़ वाली जगह पे नमक लगाएँ। तो जो आपकी फ्रिज जो है कि कुछ मेरी बहनें रात को ही फ्रिज ऑफ करके छोड़ देती हैं कि सुबह फ्रिज को साफ़ करेंगे, कुछ भी ऐसा करने की ज़रूरत नहीं होगी। सिर्फ 10 से 15 मिनट में अगर आप बर्फ़ के ऊपर नमक इस तरीके से रब करेंगे ना तो 10 से 15 मिनट में जितनी भी पहाड़ की जितनी भी बर्फ़ जमी होगी ना आसानी से मेल्ट हो जाएगी। पक्का है, आप इसको लाज़मी ट्राई करिएगा। टिप नंबर 1 तो ये है। सेकंड टिप ये थी कि मैंने सारी फ्रीज़र में इसको जो था ना बर्फ़ और नमक को ऊपर स्पंज पे लगा के तो फ्रीज़र में लगाया। बहुत आसानी से मेरी जितनी भी फ्रीज़र में बर्फ़ थी वो मेल्ट हो गई। टोटली मुझे 5 मिनट लगे होंगे, इससे ज़्यादा नहीं लगे थे और मेरे फ्रीज़र जो था वो बहुत अच्छे से क्लीन हो गया था। क्योंकि एक तो मैं इसको ज़्यादा गंदा नहीं होने देती, इसमें बहुत ज़्यादा बर्फ़ जमने नहीं देती। मैं साथ टाइम टू टाइम इसे साफ़ करती रहती हूँ, क्योंकि इसको गंदा करके ज़्यादा गंदा करके भी हमने खुद ही साफ़ करना होता है। तो बेहतर है कि बंदा साथ-साथ साफ़ करता रहे तो आपके लिए कम मुश्किल का सामना होगा और कम मेहनत करनी पड़ेगी। तो इधर थोड़ी-सी वीडियो मैंने फ़ास्ट की थी ताकि जल्दी-जल्दी से हो जाए, मेरे बहन-भाई बोर ना हो। तो यहाँ अब हम जो अगली चीज़ इसमें डालेंगे, हाफ़ कप सिरका लिया, 2 चम्मच भर के मैंने बेकिंग सोडा लिया और 1 ग्लास पानी डाला, ठीक है? और 1 से 2 ड्रॉप डिश वॉश डालें, इससे ज़्यादा नहीं आपने डालना, ठीक है? बस ये 2 चीज़ें 3 इतनी बेस्ट है आपकी आपकी फ्रिज की क्लीनिंग के लिए कि आप सोच नहीं सकते। बैक्टीरिया, जरासीम जो भी आपकी फ्रिज में होगा ना बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा। और जब आप इसको साफ़ करेंगे तो यकीन करें कि आप खुद कहेंगे कि अगर आपकी फ्रिज में से स्मेल भी आ रही होगी ना किसी किस्म की भी, तो जब आप इसको साफ़ करेंगे तो कुछ भी नहीं, ऐसा स्मेल वाला कोई चक्कर नहीं होगा। बहुत अच्छी धीमी-धीमी सी खुशबू आएगी। और जितने भी सिरके से और बेकिंग सोडे से एक तो जितने भी जर्म्स होंगे, बैक्टीरियाज़ होंगे, सारे मर जाएँगे और आपकी फ्रिज नीट एंड क्लीन हो जाएगी। अच्छा जी, यहाँ मैं एक और बात क्लियर करती जाऊँ कि कुछ लोगों ने कहना है कि शीट नहीं डालनी चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं होता। ये बहुत बारीक शीट होती है, ना होने के बराबर होती है। तो आप अगर इस शीट को डालेंगे तो इससे ये होता है कि आपकी फ्रिज में कुछ भी सालन वगैरह, दूध वगैरह कुछ भी गिरता है तो इस शीट पे गिरता है। शीट आप इज़िली निकाल कर धो सकते हैं। तो इस तरीके से शीट का लाज़मी इस्तेमाल किया करें। इसमें ना तो बिजली पे असर पड़ता है और ना ही आपकी फ्रिज जल्दी ख़राब होती है। ये बस हम लोगों ने अपने अंदर एक बात बैठाई होती है कि ये चीज़ यूज़ करेंगे तो इससे फ्रिज ख़राब हो जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं होता। मैंने काफ़ी जब से मैंने फ्रिज ली है 3-4 साल से, तो मेरी फ्रिज में शीट मैं लाज़मी डालती हूँ। ये है कि शीट जो है वो मैं चेंज करती रहती हूँ। तो एक तो इससे खूबसूरती होती है फ्रिज में और दूसरा ये कि मेरी फ्रिज इतनी गंदी नहीं होती। और एक तीसरी ये बात कि मैं इसे टाइम टू टाइम साफ़ करती रहती हूँ। मेरी फ्रिज इतनी गंदी नहीं होती, ना तो मैं इसे इसमें सालन गिरने देती हूँ और ना ही दूध वगैरह। एक दफ़ा तो मैंने बेकिंग सोडा और सिरके वाला सारा इसके अंदर वो लगाया कपड़ा, उसके बाद मैंने सिंपल पानी के साथ इसको अच्छे से साफ़ कर लिया था। तो इससे बहुत नीट क्लीन होगी। आपके सामने है किस तरह चमचमाने लग पड़ी है शीशे की तरह। आई होप कि आपको मेरा ये आइडिया पसंद आया होगा। दुआओं में याद रखिएगा। अपना और अपने सिटी का नाम लाज़मी देखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।